इस वक्त की बड़ी और अहम खबर के साथ एमपी में कफ सिरप मामले में एक्शन लगातार जारी है। 5,500 ब्लड सैंपल भोपाल भेजे गए हैं और सैंपल भेजने के तरीके पर सवाल उठने लगे हैं। साधारण डाक से भेजे गए हैं ब्लड सैंपल। तो यहां पर देखिए बड़ी जानकारी, एमपी में कफ सिरप मामले में एक्शन लगातार जारी है। 5,500 ब्लड सैंपल भोपाल भेजे गए हैं, लेकिन जो भेजने का तरीका है उसको लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। जिस तरीके से सैंपल भेजा गया है, साधारण डाक से भेजे गए हैं ब्लड के सैंपल। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कॉफ सिरप से हुई मौतों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री छिंदवाड़ा भी पहुंचे और नागपुर भी। इस वक्त हमारे साथ जो नए ड्रग कंट्रोलर हैं, जिन्होंने पूरे मुश्किल हालात में मोर्चा संभाला है, दिनेश श्रीवास्तव जी हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले यही जानना चाहेंगे कि अभी तक पूरे राज्य से कितने सैंपल जांच के लिए चले गए हैं और कुछ और अमानक दवाएं रेस्पिफ्रेश जैसी जिस पर डीईजी की मात्रा ज़्यादा थी, उसको भी बैन किया गया है। देखिए, अभी तक 19 सैंपल्स उस दौरान हमारे टीम और सेंट्रल ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी के संयुक्त टीम द्वारा लिए गए थे। उसमें से 3 सैंपल्स अमानक पाए गए थे, जिनको तत्काल प्रभाव से बैन कर दिया गया है। और उसके मार्केट में जितने भी बॉटल्स हैं उन सब को रिकॉल किया गया है। उनको जो भी विक्रय भी हो गई, उनको घर घर जाकर ट्रेस किया जा रहा है, लोगों को जागरूक किया जा रहा है। तो इस संबंध में काफ़ी जागरूकता भी आई है लोगों में। सर, एक केंद्र की तरफ से 2 साल पहले भी बताया गया था कि फला कॉम्बिनेशन के ड्रग्स ना खरीदे ना बेचे जाएं, पर कई राज्यों में ये बिके हैं। इस बारे में अब सख्ती बरती जाएगी कि इस तरह की कॉम्बिनेशन ड्रग्स ना आए मार्केट में। समय समय पर ड्रग कंट्रोल अथॉरिटी कुछ एडवाइजरीज जारी करते हैं। जैसे छोटे बच्चों के लिए कॉम्बिनेशन ड्रग का मामला है, 4 साल से कम उम्र के बच्चों को प्रिस्क्राइब नहीं किया जाना चाहिए, परंतु इस केस में देखा गया है कि उसको प्रिस्क्राइब किया गया है। तो इस संबंध में राज्य स्तर पर भी माननीय मंत्री जी की अध्यक्षता में एक मेडिकल कमीशन के जो मेडिकल हमारे काउंसिल है और पीडियाट्रिशियंस की काउंसिल है, उनके संग एक बैठक करके और इस संबंध में चर्चा हुई है। और उनके एसोसिएशन द्वारा भी इस संबंध में सभी पीडियाट्रिशियंस से अपील की गई है कि इस प्रकार के पूरे निर्देशों का कड़ाई से पालन करें। सर, जैसे ये 18 दिसंबर 2023 का एक पत्र हाथ लगा है, जिसमें केंद्र सरकार का आदेश था कि 4 साल से छोटे बच्चों को क्लोरोफेनाइन मेलिएट 2 mg और फिनाइल फ्राइन HCl 5 mg वाले सिरप न दिए जाएं, क्योंकि इसका फायदा कम और नुकसान ज़्यादा है। चेतावनी लिखने को भी अनिवार्य किया गया था। क्या इस संबंध में अब सख्ती बरती जाएगी? जैसा मैंने बताया है कि ये बैठक इसमें की गई है, ये निर्देश भी जारी किए गए हैं और सभी से अपील की जा रही है कि इस एडवाइजरी को कड़ाई से पालन करें। एक और चीज़ थी कि गाम्बिया में जो कफ सिरप हुआ था, उसके बाद जो घटना हुई थी, WHO GMP प्रमाण पत्र, गुणवत्ता प्रमाण पत्र लेना ज़रूरी किया गया था। क्या इस संबंध में भी अनिवार्यता को और सख्ती रखी जाएगी अब यहाँ पर? अब इस संबंध में सख्ती हम बरतेंगे और जितना भी प्रकरण हुआ है और आगे क्या इसमें सुधार किया जा सकता है, क्या क्या और इमीडिएट स्टेप्स लिए जाने हैं, वो सब हम लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो साफ तौर पर जो नए ड्रग्स कंट्रोलर हैं, उनका कहना है कि जिस जिस स्तर पर लापरवाही हुई है वो जांच के दायरे में है और आगे भी इस पर कार्रवाई चलती रहेगी। भोपाल से अपने कैमरा सहयोगी राजू बाथम के साथ अनुराग द्वारी, NDTV। तो जांच लगातार जारी है। उधर कफ सिरप की वजह से मध्य प्रदेश में अब तक 20 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है और कफ सिरप से ये मौत का पहला मामला नहीं है। इससे पहले भी भारत समेत कई देशों में कफ सिरप से मौत हो चुकी है और सिरप से मौत का मामला HDR, ये देखिए बाकायदा हम बता रहे, साल 2022 में जाम्बिया में 66 बच्चों की दुखद मौत हुई थी। और उसके बाद से यहाँ पे अगर इंडोनेशिया की बात की जाए, उज्बेकिस्तान की बात की जाए, तो यहाँ का भी हम फिगर बता रहे, 18 बच्चों की मौत हुई थी। और उसके बाद ये 2022 का पूरा मामला है। साल 2022 में उज्बेकिस्तान में 18 बच्चों की मौत हुई थी। और यहाँ पर देखिए सिरप से मौत का मामला किस तरीके से बढ़ता जा रहा है। और देश की बात की जाए, भारत की बात की जाए, तो वहाँ पे जम्मू कश्मीर की बात, यहाँ पे स्पेसिफिकली मृतक बच्चे, उनका आंकड़ा 12 था साल 2020 में। तो इस बार भी देखिए जिस तरीके से ये मामला एक बार फिर से सामने आया है,
तो कहीं ना कहीं हालांकि एक्शन लगातार जारी है, लेकिन हम आपको ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं कि कोई पहली बार नहीं है, बल्कि दुनिया के अलग अलग देशों में इस तरीके से मामले इससे पहले भी सामने आते रहे हैं। तो अब आपको बताते हैं मध्य प्रदेश में कफ सिरप को लेकर कब कितनी मौतें हुई है। मध्य प्रदेश में किलर कफ सिरप 24 अगस्त को ये पहला मामला सामने आया था, ये संदिग्ध मामला था, और उसके बाद से जो दूसरा मामला सामने आया है वो 2 सितंबर को आया। 4 साल के शिवम की मौत हो गई थी, जिसने परिवार को झकझोर के रख दिया था। और उसके बाद से 5 सितंबर को 3 साल की विधि की मौत हुई थी। 2 सितंबर से शुरू हुआ और पहला मामला अगस्त में सामने आया, 24 अगस्त को संदिग्ध था, उसके बाद से 2, 5 और उसके बाद 7 सितंबर को फिर से एक और मामला सामने आया। अदनान के तौर पर 5 साल के मासूम अदनान की मौत हो गई। फिर 13 सितंबर को 4 साल के उसैद की मौत हो गई। और देखिए उसके बाद से ये मौत का सिलसिला आगे भी जारी रहा। और अगला मामला जो सामने आया वो है 16 सितंबर का, 2 साल की मासूम श्रेया की दुखद मौत हो गई। और उसके बाद अगर अगला जो मामला सामने आया वो 18 सितंबर का बताया जा रहा है, जहां पे 5 साल के विकास की कफ सिरप से दुखद मौत हो गई है। अब ये पूरा मामला देखिए पूरे प्रदेश में 20 पहुंच चुका है ये आंकड़ा। खुद स्वास्थ्य मंत्री ने इसकी पुष्टि की है, लेकिन हम आपको सिलसिलेवार तरीके से बता रहे हैं कि कैसा पहला मामला संदिग्ध अगस्त में सामने आया, 24 अगस्त को, उसके बाद से सितंबर में शुरू हुआ, तो ये सिलसिला आगे बढ़ता गया है। 18 सितंबर को 5 साल के विकास की मौत हो गई है। और अब अगला जो मामला सामने आया वो 8 अक्टूबर का बताया जा रहा है। मध्य प्रदेश में 20 बच्चों की मौत हो गई है। आज ही स्वास्थ्य मंत्री ने इसकी पुष्टि की है। हालांकि इस पूरे मामले में एक्शन लगातार जारी है, लेकिन जिस तरीके से सैंपल भेजे गए हैं उसको लेकर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, क्योंकि वो साधारण डाक से भेजे गए हैं। और अब यहाँ देखिए मध्य प्रदेश में किलर कफ सिरप कब से ये सामने आया है, कब ये पहला सस्पेक्टेड था, संदिग्ध मामला था। सितंबर 24 का बताया जा रहा है, 24 अगस्त से शुरू हुआ, उसके बाद से अक्टूबर की तो हमने आपको पूरा बताया कि किस तरीके से ये शुरू हुआ। एक के बाद एक बच्चे काल के गाल में समा गए थे। तो हालांकि पहले से ही जानकारी थी, फिर भी लापरवाही बरती गई है। मध्य प्रदेश में कफ सिरप मामले में अब तक क्या क्या एक्शन हुए हैं ये भी हम आपको बताते हैं। मध्य प्रदेश में कफ सिरप का ये मामला अब तक जो भी एक्शन सामने लिया गया है वो भी हम आपको बता रहे हैं। छिंदवाड़ा के डॉक्टर प्रवीण सोनी की गिरफ्तारी हुई है। प्रवीण सोनी की पत्नी का मेडिकल स्टोर जो है उसको सील कर दिया गया है, क्योंकि छिंदवाड़ा ही वो एपिसेंटर बना था जहां पे सबसे ज्यादा बच्चों की दुखद मौत हुई है। हालांकि आपको बता दें कि प्रवीण सोनी की पत्नी का मेडिकल स्टोर जो है उसे सील कर दिया गया है। ड्रग कंट्रोलर को भी यहाँ पे उसके खिलाफ भी कार्रवाई की गई है। छिंदवाड़ा में जानलेवा कफ सिरप पर इसके खिलाफ लगातार एनडीटीवी मुहिम चला रहा है। भोपाल में एनडीटीवी की टीम ने खुद ग्राउंड पर जाकर इसका रियलिटी चेक किया है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में बच्चों के बाद लगातार सख्ती देखने को मिल रही है। ड्रग कंट्रोलर्स की टीम भी लगातार अलग अलग मेडिकल स्टोर्स पर सर्चिंग का काम कर रही है। इस बीच कफ सिरप्स पर जो खासतौर पर बच्चों को दी जाती है उसको लेकर कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं। पैरासीटामोल, क्लोरफेनिरामाइन, फिनाइलफ्राइन, ये जो कॉम्बिनेशन है इसको लेकर 2023 का एक आदेश है, जिसको लेकर केंद्र सरकार ने ये पहले ही कहा था 4 साल से छोटे बच्चों को क्लोरफेनिरामाइन में लिए 2 mg और फिनाइलफ्राइन HCl 5 mg वाले सिरप ना दिए जाए, क्योंकि इस सिरप का जो फायदा है वो बहुत कम है लेकिन नुकसान बहुत ज्यादा है। दवा के बोतल पर भी चेतावनी लिखना अनिवार्य किया गया था, लेकिन आदेश के बाद इसका पालन नहीं हुआ। दवा कंपनियों ने लेबल भी नहीं लगाए। कुछ दवा बेचने वाले जो मेडिकल स्टोर्स पर लोग हैं, फार्मासिस्ट हैं, उनसे हम बातचीत करने की कोशिश करते हैं और समझने की भी कोशिश करते हैं कि बच्चों को किस तरीके से कफ सिरप दी जाती है। सर, कोल्ड ड्रिफ्ट को लेकर कई तरीके के सवाल उठे, क्या आप लोगों के पास कोल्ड ड्रिफ्ट पहले मौजूद थी? नहीं, यहाँ भोपाल में मार्केटिंग नहीं है उसका, उस कंपनी का नहीं मार्केटिंग है। मार्केटिंग नहीं है। अगर बच्चों को कोई सिरप, चाहे वो कफ सिरप हो या कोल्ड से रिलेटेड हो, तो वो कब देते हैं आप लोग? डॉक्टर प्रेस्क्रिप्शन पे देते हैं हम लोग। बिना प्रिस्क्रिप्शन को किसी को नहीं दिया जाता? नहीं, बिल्कुल। एक कॉम्बिनेशन है पैरासीटामोल, क्लोरफेनिरामाइन और फिनाइलफ्राइन। क्या ये कॉम्बिनेशन का जो सिरप है वो मार्केट में आता है अभी? हाँ, आता है। कौन से ब्रांड्स हैं जो इसको बनाते हैं और ये किस काम आता है?
सेंश्योर कंपनी बनाती है जो कि एंटी कोल्ड होता है, सर्दी जुकाम के काम आता है। तो ये भी डॉक्टर के रिकमेंडेशन पर मिलती है। जी बिल्कुल। कब से लगभग इन दवाओं की बिक्री हो रही है, मतलब मध्य प्रदेश या भोपाल में बात करें हम, आप लोगों के पास कब से आ रही है? काफी टाइम से, बहुत पुराना मॉलिक्यूल, बहुत पुराना ब्रांड है ये। बहुत पुराना ब्रांड है। और भी ब्रांड से इसमें ये कॉम्बिनेशन है। हाँ, काफी कुछ है, काफी काफी कुछ कंपनियां